कीजिए माता रानी के दर्शन। जय माता दी, जय भवानी माँ, जय माता दी। सभी की मनोकामना पूर्ण करना माता। ये देखिए माता पानी का तेज काफ़ी तेज है और माता रानी के दर्शन कीजिए। इस सीढ़ी से वहाँ भोलेनाथ के दर्शन के लिए जाते थे। आप ये देखिए उधर तो जाना ही बंद है, रास्ता पूरा बंद कर दिए हैं। और इधर का पानी का नज़ारा देखो, इतनी ज़्यादा मात्रा में पानी है।